यहाँ पे लाइव एक्शन आपको लगातार दिखा रहे हैं कि किस तरह से एक्शन हो रहा है और कामयाबी अब ज्यादा दूर नहीं है सुरक्षा बलों के लिए। कैमरा पर्सन गिरीश के साथ कमलजीत संधू, कोकरनाग, अनंतनाग। चलिए, there's a loud boom, front firing as well as bombardment happening. What you currently seeing is live, but this is going to be played out in a different way on India Today. So you will see it in some time from now, but we are witnessing this as live action, and this is where एक भाषा चल रहा है। और जब तक वो लाइन ऑफ फायर में नहीं आया तो फायरिंग नहीं की गई। दूर से उन्होंने पहचान लिया था कि सीनियर अफसर है, वो लीड कर रहे हैं तस्वीर। और ये अब जो कार्रवाई है वो कार्रवाई को अंजाम दिया जा रहा है। लगातार फायरिंग की जा रही है और ये जो पहाड़ है इसको चारों ओर से घेर लिया गया है। तो जाहिर सी बात है देखिए